गाइस ये होम थिएटर है, तो आप देख सकते हैं पूरा ऑन हो रहा है, लेकिन इसमें आवाज़ कैसा ऐसा आवाज़ आ रहा है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हो एकदम आसानी से। ये तो आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप इसको एकदम आसानी से रिपेयरिंग करते हैं, वो भी एकदम सस्ते में। ये इसका मदरबोर्ड है, जो भी है साउंड बोर्ड। इसमें ये एक आईसी ये हो गया, एक आईसी ये, एक ये और एक ये, दो ये और ये आईसी होगा वूफर का, सब वूफर का, और एक ये आईसी और एक ये आईसी, ये अपना स्पीकर का होगा है। और आईसी नंबर ये है अपन 2030 TDA 2030, ये आईसी नंबर है। ये अब मार्केट में कुछ 15 या 20 रुपीज़ प्राइस है। चलो मैं आपको बताता हूँ कि आप कैसे इसका प्रॉब्लम सॉल्व आउट कर सकते हो, जो ये हमिंग आ रहा है। ओके, लेट्स सी। तो आप सबसे पहले सब आईसी निकाल लीजिए। तो आप देख लीजिए, मैंने आईसी निकाल दिया है, और अभी मैं आईसी निकाल देता हूँ। तो ये मैंने दोनों आईसी निकाल दिया इसका। तो अब हम चेक करते हैं कि आवाज़ अभी भी आ रही है क्या, जो हमिंग आ रहा था। मैंने लगा दिया। तो आप देख सकते हैं इसका आवाज़ जो था वो हमिंग ख़त्म हो गया। तो अभी मैं दिखाता हूँ आपको कि कैसा वो आईसी डालने का दूसरा, मतलब इसका आईसी ख़राब था। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि इसको कैसे आईसी डाल के ये यहाँ पे आईसी निकालने के बाद, मतलब आईसी शॉर्ट है इसका, तो आईसी निकालने के बाद ये हमिंग कम हो गया, बंद हो गया। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि आईसी डाल के कैसे आप इसको एकदम परफेक्ट रिपेयरिंग कर सकते हैं।
तो मैंने दोनों आईसी इसमें लगा दिए हैं, तो अभी चेक करते हैं। तो मैंने दोनों आईसी इसमें डाल दिए नहीं, तो अब चेक करते हैं कि वो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। तो आप देख लीजिए ये प्रॉब्लम इसका सॉल्व हो गया है। एफएम का आवाज़ आने लगे, जो ऐसा आवाज़ आता था वो ख़त्म हो गया और ये आपका एकदम कम्प्लीटली चालू हो गया। तो आप इसमें सॉन्ग्स हुआ कुछ भी लगा सकते हो। मैं आपको दिखा देता हूँ क्या गया था इसका। इसकी 2 आईसी लगी है, ये दोनों आईसी, ये इसका साउंड कनेक्टर है स्पीकर के लिए, ये दोनों आईसी खराब था इससे। ये आईसी मार्केट में अवेलेबल है सस्ते में, 20-25 रुपये का आईसी है यार। तो आप ये डाल के आप घर पे भी रिपेयरिंग कर सकते हो। हेलो गाइज, मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब माय चैनल। और मैं आपको बताऊंगा कि मतलब और भी टिप्स दूंगा कि कैसे कैसे आप एकदम आसानी से रिपेयरिंग कर सकते हो। ये तो कुछ 15 या 20 रुपीज़ का आईसी आता है, तो आप वो एकदम रिपेयरिंग कर सकते हो एकदम आसानी से। आप घर पे भी रिपेयरिंग कर सकते हो, मैकेनिक देने की जरूरत नहीं। एंड थैंक यू सो मच, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।